तो अफासकीन कौन लोग हैं फ़ासकीन वो लोग हैं अफ़ी खरज उम्म दाखिलफ़ी मिनून मिनली ईमान बिल्लासूल ही कि जो लोग उस चीज़ से बाहर निकल गए जिस चीज़ में मोमिन दाखिल हो गए और वो अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान हैं तो जो अल्लाह और रसूल पर ईमान नहीं लाया तो वो एक लिहाज से फासिक है बकरा शेख अकबर की किताब इजाज़ुल बयान फिर तर्जमा अभी हम पढ़ेंगे आयत नंबर छब्बीस से बहुज़त फ़मा फल आमन का रब हिमीन का फ़रू फ़ैकून माजा बज म युज़ल बिही कसीरद बही कसरा वमा युज़िल्बि अल्फ़ास्किन तो अल्लाह ताला इस बात से हया नहीं करता कि वो कोई मिसाल बयान करे चाहे वो मच्छर के बराबर भी हो अच्छा कहते हैं जी हया के बारे में शेख शेखबर फुमाते हैं कि ला यास्ता ही कहें ये अल्लाह ताला से हया की नफी है तो अगर कोई कहे कि जी अल्लाह ताली तो बड़ा हया है कि हदीस में आया है कि यस्ता ही मिनिश मिन, दीश, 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 मिन ज़िशा कि अल्लाह ताली बूढ़े से अया करता है तो फिर इन दोनों को आप किस तरह जोड़ेंगे एक तरफ आप कह रहे हैं अया नहीं करता दूसरी तरफ कह रहे हैं करता है तो शेख कह रहे हैं कि इसकी तवील इस तरह से की जाएगी कि अल्लाह ताली इस बात से अया नहीं करता कि वो मिसाल में कोई कमतर चीज़ बयान करें मतलब हया जो मुतल हया की नफिनी नहीं है कि जो मच्छर की मिसाल है आगे उसकी बात हो रही है तो इसका तावील इस तरह से की जाएगी कि मच्छर के पार के बराबर मच्छर की माँ बहु जसन पर तो कोई नहीं है कि अल्लाह ताला इस मिसाल में कम हकीर चीज़ों की मिसाल बयान करने से आया नहीं करता तो ये हया इस वजह से कहते हैं इनल यस्ता ही आई है जरिब मसलम माँ कि अल्लाह ताला किसी मिसाल के बयान से हया नहीं करता तो कहते हैं कि जी यहाँ पर माँ से मुराद ये है कि हर वो चीज़ के जो मिसाल में आ सकती है अल्लाह ताली उसको मिसाल बयान उसकी मिसाल दिलने से आया नहीं करता नहीं कोई भी मिसाल जिसकी दे तो कोई भी मिसाल जिसकी बनती हो मुखातब के वाले से जिस बंदे को बात समझानी है उसका जहन कितना है मेरी बात है उसको उसी के लेवल पे जाके समझाई जाएगी तो समझेगा ना पर वही बात आगे हो रही है कि जी छोटी से छोटी बात भी हो तो वो अल्लाह ताला जो है वो क्योंकि जिस जिसको बताई जा रही है जितना उसका लेवल है उस तक जाने के लिए तो ये छोटी से छोटी चीज़ में भी हया नहीं करता आगे है भऊज़ आतम फमा फाउ कहा कि मच्छर से लेकर छोटी से छोटी चीज़ तक मतलब मच्छर को बड़ी चीज़ चीज़ी है और उससे छोटी जितनी भी चीज़ें वो जितनी भी हों ताला उसकी मिसाल में हया नहीं करता फम अल्लाजीना आमनु तो जो लोग ईमान लाए शेख फरमाें इसमें असाबिक किताब भी शामिल हैं और हम भी शामिल हैं और हर वो बंदा शामिल है कि जो किताब पर वो ईमान लाया यानी कि इसमें खाली मुसलमान शामिल नहीं हैं जिन पहले इलामी किताबें जिन पर उतरी वो भी शामिल हैं फ़या अमून अन ना अन नहक़ को मे रब कहें तो वो ये जानते हैं कि ये उनके रब की तरफ से हक़ है यानि कि ये मिसाल हक़ है हक़ से मुराद ये है कि ये जिस तरह से बयान की जा रही है उसके मुताबिक है इसमें कोई गलत चीज़ वह अमल लजीना का फरूफ यकुलन माजा आ रा बहाज़ मसल और जो काफ़र हैं वो कहते हैं कि जी अल्लाह ताली ने इस मिसाल से क्या क्या चाल क्या अच्छा है अल्लाह ताली इस मिसाल से कौल तैयार युज़ुल्व तोल्ला तै फरमाता है कि युज़िल्बि कसीर उनदी कसर है कि अल्ल तिसाल से बहुत सो को गुमराह करता है बहुत सौ को इससे हिदायत देता है तो यहाँ पर वह अल्ल त शेख़ फरमा रही है कि मोमिन और फासकीन का जिक्र नहीं किया बस जनरल बात कर दी व माँ यूज़िल्लुभिहीफ़ास मोमिन का ज़िक्र नहीं किया और फ़ासुकिन का ज़िक्र आगे किया है व माँ युज़िलुबी और गुमराह जो करता है वो सिर्फ़ फ़ास्किन को जिक करते तो अफ़ासन को लोग हैं फ़ास्किन वो लोग हैं अफ़ीन ख़रज वम्मा दाखिल अफील ममिना मिनलीमान बिल्ल मतलब व बसूल कि जो लोग उस चीज़ से बाहर निकल गए जिस चीज़ में ममिन दाखिल हो गए और वो अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान हैं तो जो अल्लाह और रसूल पर ईमान नहीं नहीं लाया तो वो एक लिहाज से फासिक है और ख़ास तौर पर ये है वो लोग हैं कि जो अपने दीन पर तो ईमान लाए अहले किताब में से लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं लाए तो एक लिहाज से तो वो ईमान लाए भी हैं और एक लिहाज से वो ईमान नहीं लाए तो इस सेंस में ये फिर बात यहाँ पर शेख ने वाज़ कर दी जो ऊपर बताया था ना कि अल्लाजीन आम अनु और इसमें अहले किताब भी शामिल हैं तो फिर नीचे फ़र्क हो गया कि अब अहले किताब वो हो गए जो निकल गए पहले किताब में से वो जो कि आप सल्लम पर ईमान नहीं लाए वो फासिक करार दे दी गई और जो ईमान लाए तो वो नहीं, करार नहीं वोमिन की शरीयत आई तो पहली शरीयतें सारी ख़त्म हो गई ना फिर खत्म हो गई तो उन्हें इस पर ईमान लाना चाहिए अगर नहीं लाएंगे तो उसका मतलब है वो फांसी गए हाँ वही ना तो इस वजह से फांक है ना लेकिन एक लिहाज से वो अपनी पैमान तो लाए हुए ना अल्लाह भी तो मान लाए हुए एक तरह से लाए इस वजह से मतलब वो बात है दोनों तरफ उनका एक रुख है ना तो उसको इस आज से वाजे किया गया तो फसूक के बारे में कहते हैं फसूक का क्या मतलब है फसूक का मतलब है किसी चीज़ से बाहर निकल जाना और शरीयत में फसूक का मतलब ये है कि अल्लाह ताला के हकाम से बाहर निकल जाना तो ये शेख ने इस जगह पर फसूक का मतलब ही बता दिया और ये आयत जो है ले किताब और ममिनी दोनों के वाले से ये भी बता दिया अच्छा जी आगे अल्लाजीन कजून अहद अल्लाह मबाद मीसा के ही ये वो लोग हैं कि जो अल्लाह से किया गया अहद वादा जो है वो तोड़ देते हैं ठीक है आगे भी पढ़ लेते हैं व यखताऊ न माँ अमर अल्लाह बही यू सला और जिस चीज़ का अल्लाह ने वसल का या जोड़ने का हुक्म दिया उसको तोड़ते हैं व युस दून ज़मीन में फसाद करते हैं उलाई कमुलखा सरून यही खसारे में यहाँ पर भी शेख ने कहा है कि जी जो लोग अल्लाह से किया गया आयत पक्का करने के बाद तोड़ देते हैं वो अहली किताब है वो पहली दफ़ा ईमान लाए तो उन्हें ऐद पक्का कर लिया लेकिन अब उनको कहा गया कि जी अभी इस नबी पर ईमान लाओ तो वो उन्होंने चूँकि ना किया तो एक लिहाज से उन्होंने जो ऐद था वो अब तोड़ दिया तो ये मुराद इस तरह से है अच्छा वह यखता हूँ न माँ अमर अल्लाह भैया यूसअल कि जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया कि जोड़े उसको तोड़ते हैं तो अल्लाह ने हुक्म दिया कि जी तमाम रसूलों पर ईमान लेके आओ लेकिन वो सब पे नहीं लेके आए बस कुछ कुछ पे लेके आए तो इस वजह से वो इस इसमें भी पूरे नहीं उतरे क्योंकि वो नबी मोहम्मद वसल्ल की नबूत पर तो ईमान लाए नहीं है तो इस वजह से वो भी पूरा नहीं किया उन्होंने वही से दून अफेलर्स किया है जी कि ज़मीन में वो काम करते हैं कि जो अल्लाह ताली के हकम के ख़िलाफ़ है जब उसके ख़िलाफ़ करते हैं तो ये फसाद फिलर्स के ज़ुमे में आ जाता है उलाई कामास यही लोग खसारे में हैं इनके बारे में हमारा बेहद तजारत हम कि इनकी तजारत ने इन्हें नफ़ा न दिया बलखसर उम बल्कि उन्होंने अपना असल जो असल माल भी कवा दिया असल माल उनका था ईमान जो कि पहले नबी पे हज़रत ईसा पे हज़रत मूसा पे लाने पर ईमान की शक्ल में जो हज़रत इब्राहिम पे आमाम पे लाने के लिए ईमान जो उन्होंने पहला अपना माल कमाया तो दूसरे नबी पे ना लाने की वजह से वो भी गवा दिया तो ये है तो ओलाई का मुल्क खासुर के बारे में कहते हैं ये वही लोग हैं जिन्होंने हिदायत दे के जो गुमराहि ख़रीद ली और मगफरत दे के अजाब ख़रीद लिया और ईमान दे के कुफर ख़रीद लिया और सलाह दे के फसाद खरीद लिया और तोड़ना दे के जोड़ना दे के तोड़ना खरीद लिया और अपना जो वादा था वो पूरा ना किया तो शेख ने यहाँ पर सारी उनकी सिफात गिना दी जो कि आयत में आई हैं बासी जी सलाम दे रहे हैं वालेकम है, तो बात तो मेरे ख्याल में इधर आगे चलते हैं अल्लाह तरम कई फतक फ़ुरून अबिल्लाकुन तुम अमवातन फ़ाह याकुम सु तो मयुहय युकुम सुम मईलई तुर जाऊँ, कि तुम कैसे अल्लाह का इनकार करते हो या कुफर करते हो कि तुम तो मुर्दा थे उसने तुम्हें ज़िंदगी दी फिर तुम्हें मारेगा फिर तुम्हें जिंदा करेगा फिर तुम्हें उसी की तरफ लौटना है अच्छा अभी इसमें जो थी ती, दो तीन दफ़ा तकरार आई है तो देखते हैं शेख अकबर इसकी क्या शरह करती हैं कह रहे हैं कई फ़ा का जो लफ्ज है वह हरफ इसतफाम है और इसमें तोबीख़ का पहलू भी है तोबीख़ का मतलब उनके लिए झाड़ का पहलू भी है तो ये पूछ रहे हैं लेकिन सवाल है लेकिन सवाल में उनको एक झड़की दी जा रही है अच्छा जी कई फतक बिल्ला है वकुन तुम बिला हयातन के तुम मुर्दा थे तो उसने तुम्हें जिंदा जिंदा किया यानी कि तुम्हारे अंदर ज़िंदगी तख्लीक की और ये रूह से तख्लीक़ की कि जो इंसान का मकसूद है जो इंसान में मकसूद है फिर वह तुम्हें मारेगा यानी कि तुम्हारी अरवा को कब्ज़ करेगा ताकि तुम उससे मिलो और उससे मुलाकात करो सु मैं युक हम युक हूँ फिर वह तुम्हें जिंदगी देगा यानी कि तुम्हारी अरवाओं को अजसाद की तरफ लौटाएगा ताकि बंदा अपने रब की तरफ रूह और जिसम से कुलियतन मुतवज्जे हो कि मौत में तो सिर्फ रूह है जिसम नहीं है क्योंकि रूह रह जाती है ना जिसम तो इधर रह जाता है रूह उसके पास जाती है मधर तो रूस के पास जाती है फिर जब दोबारा से उठाया जाएगा तो वह दोबारा हाँ जो जिसम दे तो उसको फिर रूस में जाएंगे इसलिए पाया दोबारा से फिर रूह और जिसम दोबारा हो जाएंगे दोबारा हो जाएगा रफरकब हुकुम फिर इसम कि तुम्हारी अरवाओ अरवाह को दोबारा से असाद में सवार किया ताकि तुम उसकी तरफ लोटो सुब मिले तुर जाऊँ फिर तुम उसकी तरफ लौटोगी फिर उसके आगे तफस बताइए कि जी अल्लाह ताली ने उसकी रूह को जो लौटने को कहा तो सबसे पहले रूह जो थी वो एक अब थी मुजरत शक्ल में ठीक है और वो उसकी जिसम की तदबीर कर रही थी फिर वह उसकी तरफ लोटी वालियन मलिकन बे माँ के अल्लाह ती ने उसको जिसम की तदबीर का बा, मतलब बादशाह बना दिया इस जिसम का और उसकी वो तदबीर करती रही बस असल में इसमें यही आगे शेख ने कुछ और तफसील बताई है पुरजीत की आयत भी लेके आए खालक कलमाऊ तो हयात अलबल असा अमला कि उसने मौत और हयात को पैदा किया ताकि तुम्हें पहचाने के कौन जो है वो नक अमल करता है तो ये मौत और हयात के वाले से भी थोड़ी सी बात की आगे अगली आयत पे चलते हैं वल अजी खला कलकुम माफिल अर्द जमीन बिकुल न ली कि उसने ज़मीन में हर चीज़ या ज़मीन में जो कुछ है वो तुम्हारे लिए तख्लीक किया तो शायद कह रहे हैं यहाँ पर उन लोगों का रद्द है जो ये समझते हैं कि ये नेचुरली सारी चीज़ें तख्लीक हुई हैं जो नेचर को मानते हैं तबिया को जो मानते हैं वो कहते हैं जी ज़मीन में अंदर खुद ही खासियत आई और ये बने और फलाना हुआ और जिस तरह साइंस कहती है तो शेख कह रहे हैं कि यहाँ पर तो अल्लाह ताला ने कह दिया कि उसने तख्लीक किया तो इन सब का रद्द आयत से हो गया और खाला का खाला का कहते हैं कद के मानों में है। और कद का क्या मतलब है कद का मतलब है वह कद फ़िया अखवाता कि उसमें उसका रिस्क रखा शेख फरमाते हैं कि हमने यहाँ पर खाल का कद दर के मनू में इसलिए कहा है क्योंकि इसकी बात जो आयत है उसमें अल्लाह ताली फरमाता है सुमस्तवा रसम फसवा सब कि फिर वो आसमान की तरफ मुतवज्जे हुआ और उसने आसमान को सात आसमान जो नहीं है बना दिया तो अल्लाह ताला ने यहाँ पर सुम्मा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है जो कि बाद की तरफ इशारा करता है तो ज़मीन का जो तख्लीक है और उसमें जो रिस्क है वो इल्म है फिर वो आसमान की तरफ मुतवज्जे हुआ और ये दोनों एक थे तो फिर उसने इन दोनों को अलहदा किया और उसको सात आसमान तबक दर तबक बनाया और उनमें जो नहीं है वो सितारे घूम रही हैं आसमानों में वही जो सात सितारे हैं ज़ोर मरीख और पता नहीं क्या जहल और ये वो सारे ये सात सितारे घूम रहे हैं उस, उन सात आसमानों में फता तो और ज़मीन को जो खोला तो उसके अंदर से उसकी मदनियात निकली नबात निकली हैवान निकले तो शायद फरमारे कि अल्लाह तूरी जो कायनत सोलर सिस्टम में तख्लीक़ किया ये हमारे लिए तख्लीक है इसमें हमारे लिए नमते भी हैं निशानियाँ भी हैं सब कुछ और ये बहुत बड़ी तकलीक़ है अल्लाह ताली की और कह रहे हैं कि हमारे लिए तख्लीक़ की है उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि जब हम दार आख़रत में जाएंगे तो ये ना आसमान रहेगा तो ना ज़मीन रहेगी ये ना पहाड़ रहेंगे और ना ही दुनिया रहेगी ये सारी चीज़ें जो नहीं हैं ये ख़त्म हो जाएंगी ये तबाह बर्बाद हो जाएंगी आगे मज़ीद एकायत लेके आए वजी ख़लक अस्मत वाल अर्दा फ़ीसद वक़ान आरश हो वालमाए लिया हसन वमला कि वही तो है जिसने ज़मीन और आसमान को छः अयाम में तख्लीक़ किया उसका अरश पानी पर था ताकि वो तुम्हें आज़माए कि तुम में से कौन बेहतर अमल करता है हुद की आयत नंबर सात और एक और आयत वाला नब बुल् नकुम हत्या नम और हम तुम्हें आज़माएंगे हत्या के जान ले और एक और आयत वाहकुल्लेशन अलीम के वो हर चीज़ को जानने वाला पहले से ही है ताकि फिर वो आगे बाकी आयात लेके आए या शख करकुम माफिस सम्मात माफ़िलर तमीम मीनू के, के ज़मीन और आसमान में जो कुछ है उसने अपनी तरफ से तुम्हारे लिए मुशर कर दिया है यानी कि तुम्हारे लिए खल तख्लीक कर दी है और इसी में जुनी है वफ़िक्र करने वालों के लिए निशानियाँ हैं ताकि वो चाहे ताकि वो जानें कि अल्लाह की इससे मुराद क्या है अल्लाह की मुराद तक वो पहुँचें तो ये मेरे ख्याल में हैं कुछ आयात इस पर भी इसको करते हैं तो नेक्स्ट जो मौजू है वो फिर अगली आयात से आयत से शुरू हो रहा है हज़रत आदम की खिलाफत का तो वह दो मिनट में वफ़ा करते हैं तो उसके बाद इन शक्स्ट मौजू पर अगली आयत को देखते हैं